स्कॉलरशिप की प्रॉब्लम है, कब से प्रॉब्लम है आपको? मेरा ज्यादा हो गया, 6-7 महीने से ज्यादा हो गया। 6-7 महीने से ज्यादा हो गया। हाँ तो डॉक्टर साहब बताइए इनके बारे में। ये आर्मी में आप इधर आर्मी में आप झारखंड में, झारखंड आर्मी में, वैसे नेपाल के रहने वाले हैं। तो सर जैसे नेपाल से यहाँ रास्ता कैसे है? सर हम रांची से, मतलब ट्रेन से आए सर। नेपाल से डायरेक्ट है? रांची झारखंड से। नहीं, झारखंड से। ड्यूटी नेपाल से कैसे है यहाँ ट्रेन? नेपाल से ट्रेन नहीं सर, गाड़ी से आना, बस से जी। अभी हम झारखंड से आए। अच्छा, झारखंड से आप ट्रेन से आए। देखिए आपकी, देखिए पैर इतने छोटे बड़े हो रहे हैं आपके, ये इतने छोटे बड़े पैर हो गए आपके, और पूरी स्पाइन आपकी टेढ़ी है। बीमारी आप बताएं। हाँ, टिल्ट है इनकी स्पाइन, टेढ़ी है, और इनको हम ट्रीटमेंट देंगे और काफी अच्छा रिजल्ट आएगा इसमें हमारा। ठीक है, स्कॉलरशिप की प्रॉब्लम है। ठीक है, देखिए हमने कोई कमर, ये पैर तो ना मोड़ रखे आपके ऐसे, ये ऐसी पैर है। देखिए इनकी इतनी कमर टेढ़ी हो गई है। अब हमें ले जाके पैर यहाँ लेके जाने हैं इनकी। ये यहाँ अगर ऐसे लेते हैं तो इतना उठ जाते हैं। ठीक है, ठीक हो जाएंगे।